हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। फ्रेंड्स, मेरे पास एक सेट आया हुआ है, मैं आपको दिखाता हूँ सेट कौन सा है, इसमें प्रॉब्लम क्या है। मैं आपको दिखा देता हूँ। मेरे पास एक टेक्नो का सेट है ये, और इसमें प्रॉब्लम क्या आ रहा है। इसमें फ्रेंड्स, इसमें रिंगर आपका जो है, जो साउंड आपका रिंगर स्पीकर जो है, ये वाला स्पीकर इसमें काम नहीं कर रहा है फ्रेंड्स। तो हम देखते हैं कि इसका क्या सोल्यूशन हो सकता है। बने रहिए मेरे साथ, मैं आपको दिखाने वाला हूँ। ज़रा हमारा सेट ये ऑन हो रहा है। तो सेट फ्रेंड्स, हमारा सेट ऑन हो चुका है। अब हम देखते हैं सेटिंग में जाएंगे, साउंड एंड वाइब्रेशन। फ्रेंड्स, कोई साउंड नहीं आ रहा है। वॉल्यूम हम अब हाई करके देखते हैं। वॉल्यूम हमारा फुल है फ्रेंड्स, फिर भी कोई साउंड नहीं आ रहा है। तो चलिए फटाफट हम इसको ओपन कर लेते हैं। हम आपको बताते हैं कि इस तरह का प्रॉब्लम अगर आपके पास भी आता है तो आप इसको किस तरह से सॉल्व करेंगे। फ्रेंड्स, ये फ़ोन है टेक्नो KG5, ठीक है ना फ्रेंड्स। अब हम इसको जल्दी से फटाफट खोल लेते हैं। तो फ्रेंड, आप देख सकते हैं पत्ता बिल्कुल न्यू पत्ता है ये। हम पहले इसको क्या करते हैं, मल्टीमीटर से पहले इसका ये सप्लाई चेक करेंगे कि हमारा सप्लाई बराबर आ रहा है नहीं आ रहा है। मल्टीमीटर पर सप्लाई चेक करेंगे, रेड को ग्राउंड पर रखेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारा सप्लाई ये फ़िलहाल में यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा है। नहीं, सप्लाई फ्रेंड्स हमारा बराबर आ रहा है। आप देख सकते हैं सप्लाई हमारा बराबर है, फिर भी हमारा ये काम नहीं कर रहा फ्रेंड्स। तो अब हम क्या करेंगे, हम एक बार इसको चेक करेंगे, ये पत्ता चेक करेंगे कि पत्ता सप्लाई आने के बाद भी प्रॉब्लम क्या आ रही है फ्रेंड्स। अगर आपकी यहाँ पर सप्लाई, यहाँ पर एक पे सप्लाई होती है और एक पे सप्लाई नहीं होती, तो आप क्या करते, हम ये ट्रैक चेक करते। ये जो हमारा ट्रैक है ये बराबर सही है गलत है। ये हमारा बीप का साउंड दे रहा था, हमारा यहाँ पर ये वाला सही है ये पत्ता, और यहाँ से ये देखेंगे। तो सबसे पहली प्रॉब्लम क्या है, हम सबसे पहले हमको इसको चेक कर लिया है, तो हमारा ये सही है। उसके बाद हम देखते हैं कि इसका जो जैक का जो ट्रैक है वो कैसे टूटा हुआ तो नहीं है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये हमारा दोनों प्रिंट ये भी ठीक है। अब हम चेक करेंगे कि हमारे पर जो इसकी ये सप्लाई है, आप देख सकते हैं, आपको दिखाई दे रहा होगा फ्रेंड्स, ये इसका जो यहाँ से ये और ये आपका साउंड का है, और हमारा ये इधर से होके आप देख सकते हैं यहाँ पे फ्रेंड्स। आप फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पर ये इसकी ये साउंड आईसी है, ये काली सी साउंड आईसी है। अब आप देखिए यहाँ पर एक तो रजिस्टर ये लगा हुआ है, 0 ओम का रजिस्टर लगा हुआ है, बराबर वाला ये रजिस्टर यहाँ पे ये मिसिंग है, ठीक है फ्रेंड्स। कभी कभी क्या होता है कि आपका अगर किसी एक में सप्लाई आ रहा है, एक में सप्लाई नहीं आ रहा है, तो आपका क्या हो सकता है, ये जो यहाँ पर ये रजिस्टर है ये वाला, यहाँ से कनेक्शन देख सकते हैं। हम एक बार इसको चेक करते हैं कि यहाँ से हमारा ये कनेक्शन आ रहा है नहीं आ रहा है फ्रेंड्स, ठीक है ना। यहाँ पे रखेंगे एक को, और एक को यहाँ पे रखेंगे, यहाँ और एक यहाँ। ये हमारा कनेक्शन, ये वाले सप्लाई ठीक है। फिर हम यहाँ से देखेंगे, यहाँ से ये सप्लाई है नहीं है। तो फ्रेंड, यहाँ से भी यहाँ तक ये सप्लाई तो नीचे तो आ रहा है, लेकिन ऊपर वाली सप्लाई पे यहाँ पे भी ये अब हम फ्रेंड इसको देखते हैं कि कहीं हमारा ये शॉर्ट तो नहीं है। इसके बराबर एक ये लगा हुआ है, कैपेसिटर लगा हुआ है। कभी कभी क्या होता है कि कभी ऐसा होता है कि ये वाला कैपेसिटर जो है ये शॉर्ट हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा सप्लाई तो दिखाता है लेकिन साउंड नहीं आता है। अब हम इसको चेक कर लेंगे एक बार। ये एक तरह से तो बीप दिखा रहा है, आपको मल्टीमीटर भी दिखा दो साथ साथ। एक तरफ से तो हमारा बीप दिखा रहा है, ये आपको शायद दिखाई नहीं दे रहा होगा।
एक तरफ से तो बीप आ रही है फ्रेंड इसमें, और हम इधर से देखेंगे तो इधर से हमारा सप्लाई तो आ रहा है बराबर। तो कहने का मतलब क्या है, ये हमारा ये वाला जो प्रिंट यहाँ पे ये मिसिंग है, ये जो हमारा एक 0 ओम का जो रजिस्टर यहाँ पे मिसिंग है। हम इसको एक बार क्या करेंगे, हम इसको जंपर करके देख लेंगे फ्रेंड्स, ठीक है ना फ्रेंड्स। इसको एक बार जंपर करके देख लेंगे, और जंपर करने के बाद फिर हम इसको ट्राई करेंगे कि कहीं ये इसकी वजह से हमारा प्रॉब्लम नहीं हो रहा है। फ्रेंड्स हमने जंपर कर लिया है, हमने इसका जंपर कर लिया है, ठीक है फ्रेंड। अब हम चेक करते हैं हमारा साउंड आता नहीं आता है। हम सप्लाई देखते हैं पहले अपनी, हमारी सप्लाई प्रॉपर आ रही नहीं आ रही है। अब हम सप्लाई चेक करेंगे, अब हम सप्लाई चेक करेंगे तो ये भी आ रही है फ्रेंड्स, ये भी आ रही है फ्रेंड्स। अब हम क्या करेंगे, अब हम इस पर रिंगर लगा के देखेंगे, ये हमारा रिंगर, हम इसको चेक करेंगे ये हमारा चलता है नहीं चलता है। तो फ्रेंड्स हमारा ये भी काम नहीं कर रहा है। अब ये सब कुछ करने के बाद कि हमारी सप्लाई भी ठीक है, हमारी रेटिंग भी सही आ रही है, हमने जंपर भी करके देख लिया है, फिर भी अगर प्रॉब्लम ये आ रही है तो अब आपको क्या करना है, अब एक बार आप इसको, ये जो आपका सीसी पत्ता है, एक बार आप इसको रिप्लेस करके देख लीजिए। एक बार आप इसको रिप्लेस कर लीजिए, इसमें दूसरा डाल के देख लीजिए। कभी कभी क्या होता है कि नया पत्ता मार्केट से लाने के बाद इसकी जो साउंड आईसी है, ये जो आईसी है, ये भी ख़राब होती है, जिसकी वजह से काम नहीं करता। अब हम क्या करते हैं कि हमारे पास दूसरा पत्ता है, हम उसमें भी इसको चेक करके देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारा पहला वाला पत्ता है, ये हमने इधर रखा है। एक मेरे पास सेम इस तरह का पत्ता है। अब हम इस वाले से इसको चेक करेंगे, एक बार इससे देख लेते हैं कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व होता है या नहीं। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं, तो हमारा प्रॉब्लम ये सॉल्व हो चुका है। तो कहने का मतलब क्या था, हमारा फॉल्ट किस चीज़ में था कि हमारी जो ये साउंड आईसी है, ये वाली साउंड आईसी, ये बराबर काम नहीं कर रही थी, जिसकी वजह से हमारा ये रीडिंग बराबर था लेकिन साउंड नहीं आ रहा था। अब हमने दूसरा पत्ता डाला है तो हमारा प्रॉब्लम ये सॉल्व हो चुका है। तो मेरी वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइए। थैंक यू वेरी मच।